वेलकम टू न्यू ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है भाई। महिंद्रा के ट्रक से आपकी स्वागत हो रही है। तो गाइस आज अपन भाई एक न्यू चीज़ लेने के लिए लेकर जा रहे हैं भाई। तो गाइस देखिए ये कुछ आपको समझ में आ रहा होगा भाई। बहुत दिनों में वीडियो जाने वाली है भाई। और भाई ये आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, इसलिए मैं भाई बहुत कम वीडियो डाल रहा हूँ भाई। मेरे को सपोर्ट नहीं मिल रही है अपनी। और भाई जल्दी से बन के करवाइए, जल्दी से जल्दी। तो भाई वीडियो पे भाई लाइक भी नहीं आ रहे हैं, ठीक है ना। तो गाइस ये भाई फ़ोटो बहुत दिनों पहले आ रही थी और ये भाई हरियाणा निशु देशवाल भाई की है, जो भाई वो इस दुनिया में अभी नहीं रहे। तो गाइस अभी अपन इस ट्रक को भाई लेकर चलेंगे भाई बहुत नीचे। ये दिख रहा है ना, ट्रैम पर लेकर चलेंगे इस ट्रक को। तो गाइस अभी अपन बहुत दूर आए हैं, तो चलिए गाइस चलो इस ट्रक को। अरे चलिए ट्रक पहले इस ट्रक को कर लेते हैं। ट्रक में काम निकालना गिर जाएगा भाई अपना निशु देशवाल का। चलिए गाइस मैंने मोड़ लिया ट्रक, आराम आराम से ले जाएंगे भाई। घाट ले यहाँ पर एकदम छोड़ूंगा, देखना एकदम। चलिए गाइस अपन रोड पे आ चुके हैं, तो चलिए सीधे बढ़ते हैं। भाई पुल के नीचे से जाना पड़ता है भाई अपन को शहर में। गाइस ट्रक गिर गया।